लेकिन हम देख रहे हैं कि जितना आप प्रयास जिस ओर बढ़ रहे हैं, पानी हमसे उतना ही दूर जा रहा है। जितने भी चापाकल थे, चाहे वो निजी हो या सरकारी, उस सब में खास करके गर्मी के समय में सब फेल हो गया है। आप 65,000 70,000 रुपया डायरेक्ट लाभुक को दे दीजिए और इससे मुक्ति पा लीजिए। आप जो मेंटेनेंस के नाम पे रोज हो रहा है कि ये नहीं हो रहा है, चापाकल नहीं है, ये टूट गया, वो टूट गया, अल्टीमेटली आपका भी उद्देश्य पानी ही पिलाना है। प्रयास पर कहीं ये नहीं करें कि आपका प्रयास में कोई कमी है, लेकिन हम देख रहे हैं कि जितना आप प्रयास जिस ओर बढ़ रहे हैं, पानी हमसे उतना ही दूर जा रहा है। आज हकीकत यह है कि 80% जगह पर, हर जगह नल जल के कारण जो भूजल स्तर इतना नीचे चला गया है। ये नहीं कहते नल जल से, नल जल में जो पानी का वेस्टेज, जो पानी जो बर्बाद हो रहा है, जो स्थिति है, उसके कारण क्या हुआ कि भूजल का स्तर